दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको ये बताऊंगा, अगर आपके पास किसी भी कंप्रेसर के वाट दिए गए हों और आप चाहते हैं कि हमें इसकी एचपी के बारे में पता चल जाए कि ये कितनी एचपी का कंप्रेसर होगा, या इसके अलावा दोस्तों अगर आपके पास एचपी दी गई हो और आप चाहते हैं कि इसके वाट कितने बनेंगे, कितने इसके टोटल वाट होंगे, तो इसके बारे में दोस्तों मैं आज आपको डिटेल से बताऊंगा। इसके अलावा दोस्तों आपको यह भी बताया जाएगा, अगर किसी भी रेफ्रिजरेटर में या डिफ्रीज़र या वाटर कूलर में कोई कंप्रेसर ना लगाया गया हो, उसके ऊपर कोई लिस्ट वगैरह भी ना लगी हुई हो वाट की, तो उसमें आप कौन सा कंप्रेसर लगाएंगे। इसके अलावा दोस्तों आपको यह भी बताया जाएगा, अगर किसी रेफ्रिजरेटर के कंप्रेसर के साथ आप ओवरलोड प्रोटेक्टर लगाते हैं या रिले वगैरह लगाते हैं, तो उसमें आपको साइज़ के बारे में नहीं पता चल रहा होता। अगर कंप्रेसर के ऊपर लिस्ट ना लगी हो कि ये कितनी एचपी का कंप्रेसर है, तो उसके साथ आप कौन सा ओवरलोड प्रोटेक्टर लगाएंगे, तो इसके बारे में भी आपको डिटेल से बताया जाएगा। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले दोस्तों आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप इस चैनल पर न्यू हैं या इस वीडियो पर पहली बार आ रहे हैं, तो इस वीडियो के नीचे आपको रेड कलर का सब्सक्राइब लिखो मिलेगा, आपने उस पर क्लिक कर देना है और साथ दोस्तों बेल आइकन भी होगा, आपने उसको भी प्रेस कर देना है, ताकि मेरी जो भी दोस्तों न्यू वीडियो आएगी उसका नोटिफिकेशन आपको उसी वक्त मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जी तो दोस्तों सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि एक एचपी के अंदर 746 वाट होते हैं, मतलब दोस्तों 1 HP इज इक्वल टू 746 वाट। तो दोस्तों ये अगर आपको पता होगा तो तभी आप जो है काम कर सकेंगे, ठीक है, तभी आपको जो है उसकी कंप्रेसर की एचपी और वाट के बारे में पता चल सकेगा, ठीक है। तो आपने दोस्तों इसको याद रखना है, एक एचपी के अंदर 746 वाट होते हैं। तो अभी दोस्तों मैं आपको मोबाइल के कैलकुलेटर पर जो है कैलकुलेट करके बताऊंगा। एग्जांपल के तौर पर दोस्तों हमारे पास 1500 वाट का एक कंप्रेसर है और हमें उसकी एचपी नहीं मालूम, तो अभी दोस्तों मैं आपको कैलकुलेट करके बताता हूं कि उसकी एचपी किस तरह निकलेगी। तो आप दोस्तों सबसे पहले मोबाइल के कैलकुलेटर को ऑन कर लेना है। कैलकुलेटर ऑन करने के बाद दोस्तों आपने तो यहाँ पर दोस्तों आपने लिखना है 1500 वाट। जितने भी दोस्तों आपके पास वाट हो आपने वाट को लिखना है। उसके बाद दोस्तों आपने डिवाइड करना है 746 पर, ठीक है, मतलब दोस्तों 1 HP इज इक्वल टू 746 वाट। तो आपने दोस्तों इसको 746 पे डिवाइड करना है, तो हमारे पास दोस्तों जो आंसर आ रहा है वो 2 आ रहा है। इससे दोस्तों हमें यह पता चला कि ये कंप्रेसर 2 HP का है। तो इस तरह दोस्तों आप बहुत ही आसानी के साथ वाट से HP में कन्वर्ट कर सकते हैं। इसी तरह दोस्तों हमारे पास अगर 3000 वाट का कंप्रेसर हो, तो उसको दोस्तों हम डिवाइड करेंगे 746 वाट पे, तो हमारे पास दोस्तों जो आंसर आ रहा है वो 4, मतलब दोस्तों ये 4 HP का कंप्रेसर है। तो इस तरह दोस्तों आप वाट से HP में कैलकुलेट कर सकते हैं। बहुत से लोग इस तरह पूछ रहे होते हैं, कभी किससे ग्रुप्स में मैसेज कर रहे होते हैं, तो इस तरह दोस्तों आप जो है HP में उसको कन्वर्ट कर सकते हैं, ठीक हो गया। तो अभी दोस्तों मैं आपको जो रेफ्रिजरेटर के कंप्रेसर होते हैं उनकी एचपी के बारे में आपको बताता हूँ। अगर दोस्तों आपके पास वाट दिए गए हों तो आप उसको एचपी में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों हमारे पास ये एक रेफ्रिजरेटर है डाउलिंस कंपनी की। तो इसके ऊपर दोस्तों आप देख सकते हैं नॉर्मल इनपुट 175 वाट 175 वाट। तो इसके दोस्तों ऊपर वाट दिए गए हैं, तो हमें नहीं पता कि ये कितनी एचपी का कंप्रेसर होगा। तो इन वाट को दोस्तों हम जो है कैलकुलेट करेंगे अभी। तो मैं कैलकुलेटर को ऑन कर लेता हूँ। तो यहाँ पर दोस्तों मैं सबसे पहले लिख लेता हूँ 746। ये दोस्तों ये लिखने के बाद दोस्तों आपने जो वाट हैं उनको लिखना है। तो यहाँ पर दोस्तों मैं डिवाइड 175, तो हमारे पास दोस्तों जो आंसर आ रहा है वो 4 आ रहा है, मतलब दोस्तों ये इसके साथ इस रेफ्रिजरेटर के साथ 14 का कंप्रेसर लगेगा, 14 HP का, ठीक है दोस्तों। तो इसी तरह दोस्तों हमारे पास एक और रेफ्रिजरेटर है LG की। तो इसके दोस्तों ऊपर आप देख सकते हैं 260 वाट दिए गए हैं। तो अभी दोस्तों मैं इसको कैलकुलेट करता हूं कि इसके साथ कौन सी HP का कंप्रेसर लगेगा। तो यहाँ पर दोस्तों मैं कैलकुलेटर को ऑन कर लेता हूँ और यहाँ पर दोस्तों लिखते हैं 746 डिवाइड 260, और यहाँ पर दोस्तों इसको मैं डिवाइड करता हूँ, तो हमारे पास जो आंसर आ रहा है वो 2 आ रहा है, मतलब दोस्तों इसके साथ आप 12 का या 13 का कंप्रेसर अटैच कर सकते हैं। तो इस तरह दोस्तों आप बहुत ही आसानी के साथ जो है
वाट से HP में ला सकते हैं HP को। तो ये हो गई दोस्तों HP की बात। अभी दोस्तों मैं आपको ये बता देता हूँ, अगर आपके पास रेफ्रिजरेटर में कोई भी लेस ना लगी हो वाट की, या उसमें कंप्रेसर ना दिया गया हो, तो उसमें दोस्तों आप कौन सा कंप्रेसर लगाएंगे। तो आपने दोस्तों रेफ्रिजरेटर का साइज़ देखना है। अगर बहुत बड़े साइज़ की रेफ्रिजरेटर है तो उसके साथ आप 1, 2 या 3 HP का कंप्रेसर लगा सकते हैं, जो फुल साइज़ की होती है। अगर दोस्तों मीडियम साइज़ की है तो उसके साथ आप 1, 4 या 5 का कंप्रेसर लगा सकते हैं। अगर बहुत छोटी है तो उसके साथ आप 1, 6 का या 1, 5 का कंप्रेसर अटैच कर सकते हैं। तो इस तरह दोस्तों आप इस काम को चला सकते हैं। इस तरह आप जो है इस हिसाब से कंप्रेसर उसमें लगा सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर दोस्तों वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा।